चूँकि सर्दी की आमद है, मौसम में तब्दीलियाँ वाक़ई हो रही हैं, तो इस हवाले से खांसी, नज़ला और ज़ुकाम आम बीमारियाँ होती हैं। तो उसको कवर करने के लिए आज से मैं मेडिसिन का एक नया सिलसिला शुरू कर रहा हूँ। अगर खांसी, नज़ला और ज़ुकाम के बाद जारी रहे तो यरबा सेंटा 30 की चंद खुराकें देने से खांसी ख़त्म हो जाती है। और अगर मौसम की तब्दीली से, यानी गर्मी से सर्दी की तरफ मौसम जा रहा हो और मौसम खुश्क हो, तो उसमें खुश्क खांसी को ख़त्म करने के लिए मिंथा पेपराटा 30 की चंद खुराकें 8-6 घंटे बाद देने से खुश्क खांसी ख़त्म हो जाती है। जबकि तर मौसम में अगर तर खांसी हो तो उसको ख़त्म करने के लिए लेटल सर्फ की चंद खुराकें 30 में इस्तेमाल कराएं।